नमस्कार, सभी का स्वागत है। राष्ट्र भारत समाचार में रुक करते हैं आज की विशेष और बड़ी खबर से। उत्तर प्रदेश के जिला सीतापुर कस्बा खैराबाद से बड़ी खबर आ रही है इस वक्त की, जहां सभी कस्बे और मोहल्लों की मरम्मत हो जा चुकी है। सिर्फ मोहल्ला हटौरा गुड़ियन टोला को छोड़कर के आपको बताते चले, होटल के पास की गली से लेकर छोटी संगत हटौरा तक खड़ंजा गली की मरम्मत दूर से दोबारा से बनाया जाना भी मुश्किल लग रहा है। आपको बताते चले, निर्माण लगभग 20 साल से अधिक हो गए। नगर पालिका परिषद खैराबाद के प्रशासन की ओर कोई भी ध्यान नहीं दिया जा रहा है। मोहल्ला हटौरा वार्ड नंबर 6 सभासद के द्वारा कही गई बात की जल्दी गली खड़ंजा का निर्माण होगा। चुनाव से पहले के दौरान अभी तक न मरम्मत हुई, न ही सड़क बनाई गई, क्योंकि कई बार सभासद पद पर तैनात अभी मोहल्ला हटौरा अपने वार्ड नंबर 6 गुड़ियन टोला मोहल्ले पर अभी भी सभासद ध्यान नहीं दे रहे। हटौरा वार्ड में सभी गली खड़ंजे की मरम्मत और नाली गली का निर्माण हो चुका है। सिर्फ यही एक मोहल्ला बचा है जिसके अभी भी प्रशासन द्वारा व सभासद के द्वारा ध्यान नहीं दी जा रहा है। देखिए राष्ट्र भारत समाचार से मनीष धुरिया की रिपोर्ट।